बसंती, इन कुत्तों के सामने मत नाचना बसंती। तू टेंशन मत ले वीरू, मैं नाचूंगी इसके सामने। क्या कह रही है? इधर को देखिए। सॉरी वीरू, मैं तो नाचूंगी। नहीं बसंती, तू मत नाचना बसंती। अरे गब्बर साहब, तुम एक काम करो, मुझे तुम घर को ले चलो, क्यों ना नाचन देगा तुम्हारे सामने। चलो चलो भाई। अरे बसंती, बसंती तू धोखेबाज है, तू छिना ले बसंती।